बिसमिल्ल अरमान वही मसल नाजरीन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो पाकिस्तान से विज़िटर यू ई जाना चाहते हैं उनके लिए खुशखबरी है खुशखबरी यह है कि यू ई ने कुछ अर्सा कबल जो है पाँच साल मल्टी एंट्री वीज़ा जो है वो मुतारफ़ करवाया था अब उसके हवाले से कुछ मसाइल सामने आ रहे थे गुज्तर रोज़ जो है मुतद अरब अमारा के जो सफ़ीर हैं उनकी मुलाकात हुई कामरान टसोरी साहब से उसमें उन्होंने ये कहा कि जो ये मसाइल आ रहे थे फाइव ईयर मल्टीपल इंट्री वीज़ा का उसको ख़त्म कर दिया गया है और अब दीगर की तरह पाकिस्तानी भी ये पाँच साल मल्टीपल इंट्री का जो वीज़ा है वो अप्लाई कर सकते हैं मैं आपसे शेयर कर देता हूँ कि उसमें रिक्वायरमेंट क्या क्या है खसूसियात क्या क्या हैं इस जो वीज़े की है सबसे पहले हम इनकी जो खसूसियत है इस वीज़े के हवाले से वो आपसे मैं शेयर कर देता हूँ ये वीज़ा उन लोगों के लिए मुतारफ़ करवाया गया है जो बार बार यू जाते हैं वो फैमिली ट्रिप हो वो बिज़नेस ट्रिप हो या आप सयाहत के लिए विज़िट के लिए आप अगर चाहते हैं यूएई बार बार घूमने फिरने के लिए तो ये उनके लिए बहुत यूज़फुल होगा इसकी जो मदत होगी वैलिडिटी जो है वो पाँच साल के लिए होगी अच्छा इसमें जो सबसे ज़रूरी और अच्छी चीज़ की गई है वो पहले एक गारंटर चाहिए होता था ये वीज़ा अप्लाई अगर आप करना चाहते हैं या मेज़बान जो होता था वहाँ पर वो आपको इस्पॉसरशिप देता था तब आप ये वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं वो गारंटर और मेज़बान की जो ज़रूरत थी वो ख़त्म कर दी है रिक्वायरमेंट हर वीज़ा जो आ, जो विज़िट होगा वो आपका नब्बे दिन की एंट्री होगी मतलब आप तीन महीने तक आप रुक सकते हैं और तीन महीना और एक्सटेंड कर सकते हैं लेकिन सालाना एक दिन जो है वो उससे ज़्यादा का कयाम नहीं होगा आ, इस वीज़े के हवाले से अच्छा रिक्वायरमेंट क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे इस वीज़े के अप्लाई करने के लिए छः माह के लिए जो वैलिड आपका पासपोर्ट होना चाहिए हालिया रंगीन तस्वीर होनी चाहिए रिटर्न टिकट ज़रूर होना चाहिए और ये वेरीफाइड होता है क्योंकि पाकिस्तानियों की आजकल जो सख्ती की गई है वीज़े के हवाले से तो रिटर्न टिकट और जो हो होटल बुकिंग होगी वो आप कंफर्म रखिएगा ये ना हो कि आप डमी टिकट लगा दें और उसके लिए फिर आपको बाद में परेशानी होती है खैर रिटर्न टिकट होना चाहिए आपका कन्फर्म होटल बुकिंग या रिहाइश का सबूत होना चाहिए ये भी आप डमी लगा देते हैं बुकिंग डॉट कॉम या दीगर वेबसाइट से लेके कर यह भी कंफर्म होना चाहिए आजकल वेरिफिकेशन ज़्यादा सख्त होती है पाकिस्तानियों के हवाले से तो इसमें भी कोई काम ऐसा नहीं कीजिएगा जिसकी वजह से आपकी रिजेक्ट हो सके अच्छा बैंक स्टेटमेंट कम अज़ कम चार डॉलर आपके अकाउंट में होने चाहिए जो तकरीबन साढ़े लाख के करीब बनते हैं और वो आपके अकाउंट के अंदर होने चाहिए जब आप ये वीज़ा के लिए अप्लाई करेंगे और यू के लिए काबिल कबूल हेल्थ इंश्योरेंस होनी चाहिए जो कि ऑनलाइन आराम से दस्याब है आप ऑनलाइन उसको अप्लाई करके और हेल्थ इंश्योरेंस वो ले सकते हैं अब ये जो दरख्वास का अमल है ये इंतहाई आसान कर दिया गया है ऑनलाइन आप आराम से इसको वो कर सकते हैं और ये तेज़ प्रोसेसिंग के साथ होगा अड़तालीस घंटे के अंदर जो है वो आपका जवाब इसके हवाले से आ जाएगा और जो इनके हवाले से मंजूर वीज़ा सेंटर्स हैं उधर से भी आप अप्लाई कर सकते हैं लेकिन नाजुन यहाँ पर मैं बता दूँ कि इंसान के बच्चे बन जाएँ पाकिस्तानी जो ये हरकतें करते हैं वहाँ पर वीज़ा तो दे देते हैं फिर उनके बाद सैंक्शंस लगाते हैं बड़ी मुश्किल से दोबारा ये कैटेगरी जो है वो ओपन हुई है तो पाकिस्तानियों को भी ज़रा महतात रहना चाहिए ये जो भीख माने मांगने वाले अनासर हैं इन पर भी नज़र रखें और कोई इस तरह का, का काम ना करें गैरकानूनी तौर पर जो वहाँ पर मना है और इसके साथ साथ हमने देखा है वहाँ पर एहताज करना या गलत किस्म की वीडियोज़ जो है वो बना कर अपलोड करना वो भी वहाँ पर मना किया जाता है और पाकिस्तानी इसमें काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं तो इंसान के बच्चे बन के रहो ताकि वो आपका वीज़े वाला कोई और प्रॉब्लम ना आए और दीगर लोगों को जो जानवन वहाँ पर विजिटर्स हैं उनके लिए भी मसाइल खड़े ना हो इसी दुआ और उम्मीद के साथ आने वाला कल आज से बहुत बेहतर हो अपने मेज़बान राजा सुहेल को इजाज़त दीजिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज